श्री शिव प्रातः स्मरण स्तोत्रम। जो सांसारिक भय को हरने वाले और देवताओं के स्वामी हैं, जो गंगा जी को धारण करते हैं, जिनका वृषभ वाहन है, जो अंबिका के ईश हैं, तथा जिनके हाथ में खटवांग, त्रिशूल और वरद तथा अभय मुद्रा है, उन संसार रोग को हरने के निमित्त अद्वितीय औषध रूप ईश महादेव जी का मैं प्रातः स्मरण करता हूं। भगवती पार्वती जिनका आधांग हैं, जो संसार की सृष्टि स्थिति और प्रलय के कारण हैं, आदि देव हैं, विश्वनाथ हैं, विश्व विजयी और मनोहर हैं, सांसारिक रोग को नष्ट करने के लिए अद्वितीय औषध रूप उन गिरीश शिव को मैं प्रातःकाल नमस्कार करता हूं। जो अंत से रहित आदि देव हैं, वेदांत से जानने योग्य पाप रहित एवं महान पुरुष हैं, तथा जो नामादि भेदों से रहित छह विकारों जन्म वृद्धि स्थिरता परिणमन अपक्षय और विनाश से शून्य संसार रोग को हरने के निमित्त अद्वितीय औषध हैं, उन एक शिव जी को मैं प्रातःकाल भजता हूं। जो मनुष्य प्रातःकाल उठकर शिव का ध्यान कर प्रतिदिन इन तीनों श्लोकों का पाठ करते हैं, वे लोग अनेक जन्मों के संचित दुख समूह से मुक्त होकर शिव जी के उसी कल्याणमय पद को पाते हैं। शिव मानस पूजा। हे दयानिधे, हे पशुपते, हे देव, ये रत्न निर्मित सिंहासन, शीतल जल से स्नान, नाना रत्नावली विभूषित दिव्य वस्त्र, कस्तूरिका गंध समन्वित चंदन, जूही चंपा और बिलव पत्र से रचित पुष्पांजलि तथा धूप और दीप, ये सब मानसिक पूजोपहार ग्रहण कीजिए। मैंने नवीन रत्न खंडों से खचित स्वर्ण पात्र में घृत युक्त खीर, दूध और दधि सहित पांच प्रकार का व्यंजन, कलदली फल, शरबत, अनेकों शाख, कपूर से सुवासित और स्वच्छ किया हुआ मीठा जल तथा तांबुल, ये सब मन के द्वारा ही बनाकर प्रस्तुत किए हैं। प्रभो, कृपया इन्हें स्वीकार कीजिए। छत्र, दो चंवर, पंखा, निर्मल दर्पण, वीणा, भेरी, मृदंग, दुंदुभि के वाद्य, गान और नृत्य, साष्टांग प्रणाम, नाना विधि स्तुति, ये सब मैं संकल्प से ही आपको समर्पण करता हूं। प्रभो, मेरी ये पूजा ग्रहण कीजिए। हे शंभो, मेरी आत्मा तुम हो, बुद्धि पार्वती जी हैं, प्राण आपके गण हैं, शरीर आपका मंदिर है, संपूर्ण विषय भोग की रचना आपकी पूजा है, निद्रा समाधि है, मेरा चलना फिरना आपकी परिक्रमा है, तथा संपूर्ण शब्द आपके स्तोत्र हैं। इस प्रकार मैं जो जो भी कार्य करता हूं, वो सब आपकी आराधना ही है। हाथों से, पैरों से, वाणी से, शरीर से, कर्म से, कर्णों से, नेत्रों से अथवा मन से भी जो अपराध किए हों, वे विहित हों अथवा अविहित, उन सबको हे करुणा सागर महादेव शंभो, आप क्षमा कीजिए। आपकी जय हो, जय हो।